अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सब दोस्तों को नकवी गोट फार्म लाहौर की तरफ से आज बकरे लेके आए जी माशाल्लाह। 5 बकरे राजनपुरी खालिस बकरे जी माशाल्लाह, ये आप चेक कर सकते हैं। 500 को रेट भी बताते हैं। पहले आप रेट सुने इनका 26,000 के पुट्ठे पे ये 500 बकरे आपको मिल सकती है जी माशाल्लाह। ये चीज़ें चेक कर सकते हैं, क्वालिटी आपके सामने जी, बनने वाली चीज़ें माशाल्लाह। ये आप देख चौड़ी छाती के अंदर जी माशाल्लाह एक से बढ़कर एक चीज़ें मौजूद हैं। एक एक करके भी दिखाते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। मज़ीद भी इससे प्यारे जानवर को मिलते रहेंगे इंशाल्लाह। ये देखें जी, ये आप चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह से चीज़ें देखें और एक एक करके भी आप सब दोस्तों को दिखाते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, इंशाल्लाह ये आपको जानवर मिल जाएंगे जी। एक एक करके दिखाते हैं अभी। ये देखें जी माशाल्लाह, ये पहले नंबर पे आ रहा है जी। बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, तोते फेस के अंदर चेहरा है जी माशाल्लाह। इसकी नकोड़ा देखें, तकरीबन 8 से 10 माह की एज है जी माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं। लाट का रेट दिया 26,000 के पुट्ठे पे आपको लाट मुकम्मल मिलेगी। और रेट आप चेक करें, चीज़ें देखिए आपके सामने माशाल्लाह। ये देखें जी, बिल्कुल एक्टिव और बड़े बकरे जी माशाल्लाह। ये पहला नंबर पे और ये आप चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह से ये दूसरे नंबर पे आ रहा है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, अच्छी जितनी खुराक देंगे ना उतना अच्छा वेट निकालें जी, निकालेंगे माशाल्लाह से। आप चेक कर सकते हैं। ये समझ लें जितनी कम खुराक देंगे 2 से 3 मन का बकरा इंशाल्लाह बनेगा। क्योंकि बकरे खास जाते देखें डबल नली के अंदर माशाल्लाह बनने वाली चीज़ें हैं। ये आप देख सकते हैं आपके सामने जी माशाल्लाह, क्वालिटी वाले बकरे जी। ये दूसरे नंबर पे और ये तीसरे नंबर पे आ रहा है जी माशाल्लाह। 3 से 4 मन का बकरा इंशाल्लाह बनेगा, अच्छी खुराक देंगे तो। ये आप चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह, क्वालिटी वाले बकरे जी, प्योर राजनपुरी खालिस बकरे जी माशाल्लाह। ये तीसरे नंबर पे आ रहा है, ये आप चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह। और ये समझ लें चौथे नंबर पे आ रहा है जी माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं, चीज़ देखें, क्वालिटी चेक करें, प्योर राजनपुरी गुलाबी माशाल्लाह। ये देखें, ये चौथे नंबर पे और ये 5वें नंबर पे आ रहा है जी माशाल्लाह। ये आप चीज़ चेक कर सकते हैं, क्वालिटी आपके सामने टोर रखते हैं यार। ये 5वें नंबर पे आ रहा है जी माशाल्लाह। ये देखें, चीज़ देखें, क्वालिटी चेक करें, बहुत ही प्यारा बकरा जी माशाल्लाह, प्योर राजनपुरी।